खांसते खांसते चेहरा लाल, पेट में दर्द होने लगता है क्या? सीने में जमी बलगम नहीं निकलती। दवा ले लेकर परेशान हो गए हो, बट कुछ भी फायदा नहीं हुआ। तो मित्रों, हमारी वही पुरानी घिसी पिटी बातें जो मैं हर बार रिपीट करती हूँ। डोंट वरी, मैं हूँ ना। मैं सेहत से जुड़ी हर प्रॉब्लम दूर करूँगी। तो चलिए दोस्तों, नमस्कार, मैं हूँ गीतांजलि। कैसे हो आप सब? आपका हमारे चैनल निरंकार आयुर्वेदा पर स्वागत है। जो भी व्यूअर्स पहली बार आए हो, चैनल से जुड़ी सब्सक्राइब कीजिए, लाइक और शेयर कीजिए, हमारे परिवार का हिस्सा बनिए। और अगर वीडियो पसंद आ जाए मित्रों तो जय माँ शारदे लिखकर अपनी सहमति जरूर दीजिए। तो चलिए मित्रों, चलती हूँ नुस्खे की ओर। आपको लेने हैं मित्रों तुलसी के पत्ते। तुलसी के पत्ते लेने हैं और लेने हैं फिटकिरी। तीसरे नंबर पर आपको लेने हैं बबूल की गोंद। क्वांटिटी क्या है इसकी मित्रों? 30 ग्राम तुलसी के पत्ते, 50 ग्राम फिटकिरी। अब मैं आपको बता दूं, फिटकिरी दो तरह की आती है। एक फिटकिरी आती है वाइट कलर की और दूसरे पिंक कलर की। तो मित्रों, आपको लेने हैं पिंक कलर की फिटकिरी। तीसरे नंबर पर आपको लेनी है बबूल की गोंद। अब इसकी क्वांटिटी कितनी है? 30 ग्राम तुलसी के पत्ते, 50 ग्राम गुलाबी फिटकिरी यानी पिंक कलर की फिटकिरी और 20 ग्राम बबूल की गोंद आपको लेनी है। तीनों को आपको बारीक पीस लेनी है। बारीक पीस कर आपको चने के बराबर गोली बनानी है। दोस्तों, एक एक गोली आपको 3 टाइम लेनी है। आपको गुनगुने पानी से एक एक गोली 3 टाइम लेनी है। एक प्रातःकाल निहार मुंह यानी खाली पेट, दोपहर में खाना खाने के 1 घंटे पहले और रात्रि में भी खाना खाने के 1 घंटे पहले आपको गुनगुने पानी से इस गोली को ले लेनी है, यानी दिन में 3 बार। दवा लेने के 1 घंटे के बाद कुछ भी नहीं खाना पीना है मित्रों। और खाने में बादी चीज़ें और ठंडी चीज़ें परहेज रखें। फास्ट फूड, जंक फूड वगैरह कुछ भी नहीं लेनी है आपको। तली भुनी फ्राइड चीज़ें भी नहीं लेनी है। बिल्कुल सादा भोजन लेना है। तो दोस्तों, इसको आप लेते रहिए, परहेज में रहिए। फिर आप देखिए कैसे आपकी खांसी, गले की खराश, सिर में भारीपन, सारी चीज़ों को देखते देखते ख़त्म कर देगी। मित्रों, आप इसको ज़रूर लें, ट्राई ज़रूर करें। और आपको फ़ायदा हो मित्रों तो कमेंट बॉक्स में मुझे अवश्य बताएं। तब तक के लिए इतना ही, चलती हूँ मित्रों। तब तक के लिए आप वेट कीजिए। जय श्री कृष्णा, राधे राधे।